إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. باب ما جاء في الغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف اذا عبده. باب اس بارے میں کہ اس شخص کے بارے میں جو اللہ کی عبادت کرتا ہے کسی نیک آدمی کی قبر پر, اس کے بارے میں اتنی سختی ہے تو اس شخص کے بارے میں کیا حکم ہوگا کہ جو اس صاحب قبر کی عبادت کرنے لگے. اس پر ہم نے جو حدیث موجود ہے وہ ہم نے پڑھی تھی. پھر اس کے بعد جو حدیث ہے وہ جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے, مسلم کی روایت ہے. فرماتے ہیں کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل ان یموت بخمس اے خمس لیال, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا قبل اس کے کہ پانچ دن پہلے, یعنی پانچ راتیں پہلے آپ کی وفات سے. اب دیکھیں یہ جو احادیث آ رہی ہیں آپ کی وفات کے قریب کی آ رہی ہیں. ہم نے پچھلی حدیث پڑھی تھی وہ کس وقت کی تھی, آپ سکرات الموت میں تھے, سکرات میں تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لعنت اللہ علی الیہود والنصارى, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تاکید کی ہے کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبر کو عبادت گاہ بنا لیا. اسی طرح پانچ دن پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی نے منع کر دیا ہے, یعنی منع ہو گیا ہے, یہ پاسبل نہیں ہے کہ میں تم میں سے کسی کو خلیل بناؤں. فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ اتَّخَذَنِي خَلِيلًا, کیونکہ اللہ تعالی نے مجھے خلیل بنا لیا. خلیل جو ہے وہ خلہ, خلہ سے ہے, خلتن, خلتن کہتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ داڑھی کے بالوں میں خلال کرنا, وضو کے دوران داڑھی کے بال میں خلال کرنا, یعنی پانی اندر پہنچانا. تو خلا بھی اسی مناسبت سے کہ کوئی شخص جو جس کو خلیل بناتا ہے اس کی محبت دل کے اصولوں کے اندر جا بیٹھی ہے, خلل ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالی نے مجھے اپنا خلیل بنا لیا ہے, کم اتخذ ابراہیم خلیلا, جس طرح سے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے خلیل بنایا. خلیل صرف ایک ہی ہو سکتا ہے, کیونکہ محبت دل کے اصولوں میں اور فاؤنڈیشنز میں صرف ایک ہی شخص کی جا سکتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ خلیل اللہ. ابراہیم بھی خلیل اللہ, صرف دو ہی ہیں خلیل اللہ. وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا مِّنْ أُمَّتِ خَلِيلًا, اور اگر میں اپنی امت میں سے کسی کو خلیل بناتا, لَتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا, تو میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیل بناتا. اب یہاں سے اگلا جو جملہ یہ باب سے مناسبت ہے, أَلَا وَإِنَّ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ كَانُوا يَتَّخِذُونَ قُبُورَ أَنْبِيَائِهِمْ مَسَاجِدًا. خبردار, الا یہ حرف تنبیہ کہلاتا ہے, خبردار سن لو, آگاہ ہو جاؤ, بے شک تم میں سے جو پہلے تھے, پہلے تم میں سے کون تھے؟ بنو اسرائیل, اہل کتاب, یہود و نصارا. کانو یتخذون قبور انبیائہم مساجدا, وہ اپنے انبیاء کی قبور کو عبادت گاہ بنا لیتے تھے. عبادت گاہ بنانے سے مراد یہ نہیں ہے صرف کہ قبر پر مسجد بنا لی جائے, نہیں, کسی قبر کو عبادت گاہ بنانے سے مراد یہ بھی ہے کہ اس پر مسجد بنا لی جائے, یہ بھی ہے کہ اس پر اس کی طرف نماز پڑھی جائے. کیونکہ مسجد یہاں پہ اسم ظرف کے معنی میں, مساجدہ
जैसे कि अगली हदीस में आ रहा है, अगली हदीस में है कि जुअलत लिल अर्दु मस्जिदन व तहूरा, कि जमीन जो है वो मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है और तहूरा और पाकी हासिल करने का जरिया। तो जमीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है, जुअलत लिल अर्दु मसाजिदा मस्जिदा, जमीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है। क्या मतलब है इसका, क्या पूरी जमीन मस्जिद है? नहीं, यानी कहीं भी नमाज हो सकती है, कहीं भी सजदा हो सकता है, यानी नमाज हो सकती है। तो मस्जिद इस माना में, इसम ज़र्फ के माना में है। हम जो मस्जिद करते हैं वो एक जगह का तायुन है, जैसे कि हम आम उर्फ में कहते हैं कि फुला मस्जिद, ये एक उर्फ के तायुन के हिसाब से मस्जिद है। वरना मस्जिद ये भी है, मस्जिद हमारे घर में भी है, ठीक है। तो नेक सालेहीन की कबर पर मस्जिद बनाने से मतलब क्या है, या तो मस्जिद बना लेना, जो हमारे उर्फ में मस्जिद होती है वो मस्जिद बनाना, या फिर उसको उसकी वहां उस तरफ नमाज पढ़ना, उसके पीछे नमाज पढ़ना, या कब्रों के दरमियान नमाज पढ़ना, या आसपास उसके नमाज पढ़ना, ये भी उसको मस्जिद बनाने में आ जाता है। अला सुन लो, फला तत्तखिज़ुल क़ुबूर मसाजिदा, कब्रों को मस्जिद ना बनाओ, यानी इबादतगाह ना बनाओ। फ़इन्नी अनहाकुम अन ज़ालिक, बस बेशक मैं तुम्हें इससे मना कर रहा हूँ। 5 दिन पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नसीहत फरमाई। उर्फ का मतलब है कि जो हमारी सोसाइटी में जो मशहूर है, यानी हम सोसाइटी में हम जब कहते हैं कि मस्जिद जा रहा हूं मैं, तो उसका मतलब ये तो नहीं है कहीं भी जा रहा हूं, इसका मतलब ये होता है मस्जिद जा रहा हूं, फलां मस्जिद जा रहा हूं। आगे आप जो मुसन्निफ रहमतुल्लाह का कलाम पढ़ेंगे उसमें आपको यही बात नजर आएगी, ठीक है। तो अगली जो हदीस है इमाम अहमद की, इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हो की रिवायत लाए हैं, इन्ना मिन शिरार अन्नास, ठीक है, फॉलो कर रहे हैं मेरे साथ, चल रहे हैं। इन्ना मिन शिरार अन्नास मन तुद्रिकुहुमुस साअतु वहुम अहयाउन, बदतरीन लोग वो हैं कि जो जिनको कयामत आ पकड़े इस हाल में कि वो जिंदा हों। वल्लज़ीना यत्तखिज़ूना अल-क़ुबूर मसाजिदा, और बदतरीन लोग वो हैं जो कब्रों को मस्जिद बनाते हैं। यानी दो तरह के लोग, बदतरीन किस्म के लोग हैं। तो ये भी वाज़े है हुक्म, ठीक है, यानी कयामत जो है वो बदतरीन किस्म के लोगों पर आएगी। इससे पहले एक हदीस में आता है हवा चलेगी जो कि रेशम की मानंद होगी और वो मोमिनीन की रूह को कब्ज कर लेगी। मोमिनीन चले जाएंगे इस दुनिया से, बदतरीन किस्म के लोग रह जाएंगे, तो कयामत उन पर बरपा होगी। अगला बाब, بابو ما جاء ان الغلو في قبور الصالحين يصيرها اوثانا تعبد من دون الله, باب اس بارے میں کہ جو غلو کے بارے میں آیا ہے وہ غلو جو صالحین کی قبروں پر کیا جائے, صالحین کے قبروں کے معاملے میں غلو کرنے کے بارے میں, ایسا غلو يصيرها جو اس کو بنا دے, اوثانا وسن بت بنا دے, وسن اوثانا تعبد من دون الله, जिसकी अल्लाह के अलावा इबादत होती है। तो बदू मिन दून अल्लाह, ये वसा, ये सिफत है, ठीक है, जुमला जो है वो पूरा सिफत बन रहा है औसानन का, क्योंकि वसन होता ही वो है जो अल्लाह के अलावा इबादत की जाए जिसकी। तो इसको कहते हैं सिफत काशिफा, सिफत काशिफा, यानी औसानन में ये माना है कि अल्लाह के अलावा जिसकी इबादत की जाती हो, लेकिन मजीद उसकी वजाहत और क्लैरिटी के लिए जब सिफत लाई जाती है तो इसको कहते हैं सिफत काशिफा, यानी वो खोलने वाली सिफत, मजीद वाजे करने वाली सिफत। वसन अवसान, अवसान जो है वो जमा है वसन की। वसन कहते हैं किसी भी सूरत में गैरुल्लाह की इबादत की जाए, चाहे बुत के फॉर्म में, चाहे कब्र के फॉर्म में, चाहे दरख्त पत्थर शजर जिस फॉर्म में भी इबादत की जाए, वो वसन होता है।
और जो सनम होता है स्वाद के साथ वो बुत के लिए खास होता है, यानी वसन में सनम भी दाखिल है लेकिन सनम में वसन दाखिल नहीं है। तो ये इस बारे में बताएंगे कि सालिहीन की कब्रों में के बारे में गुलुफ करना। गुलुफ क्या होता है? गुलुफ मैंने आपको बताया भी था कि या तो हद से ज्यादा बढ़ा देना या तो हद से ज्यादा कमी कर देना, इफरात और तफरीत दोनों गुलुफ में आते हैं। तो अंबिया यानी सालिहीन की कब्रों के मामले में गुलुफ का रवैया अख्तियार करना ये उसको वसन बना देता है। वसन, अब गुलुफ जो है, गुलुफ सालिहीन की कब्रों के मामले में कभी तो शिर्क अकबर होता है, कभी बिदअत होती है, कभी हराम होता है, सही है? गुलुफ हमेशा शिर्क अकबर नहीं होता। कब्रों के मामले में यानी कब्रों के मामले में गुलुफ करने का मतलब यह है कि कब्र के मामले में हद से ज्यादा तजावुज करना या उसकी तनकीस करना, उसको हद से ज्यादा गिरा देना, तो कब्रों के मामले में गुलुफ करना ये कभी शिर्क अकबर होता है, कभी बिदत होती है, कभी हराम होता है। कैसे? अगर कोई शख्स किसी वली की कब्र पर जाता है और ये कहता है कि या फुलान अगिसनी, ऐ फुलान मेरी मदद करो, ये शिर्क अकबर है। और अगर एक शख्स वली की कब्र पर जाता है लेकिन दुआ अल्लाह से करता है, पुकारता अल्लाह को है, अल्लाहुम्मा अगिसनी कब्र के पास, लेकिन वो ये समझता है कि वहां कब्र पर दुआ करना इसकी कोई अलग से बरकत होगी, दुआ की ज्यादा कबूलियत होगी या इसको कब्र का कोई फैज होगा, दुआ वो अल्लाह से कर रहा है इसलिए शिर्क नहीं होगा, बिदअत होगी। तीसरा मैंने क्या बताया कि गुलुफ कभी हराम भी होता है। हराम कब होगा? कि एक शख्स किसी वली की कब्र पर जाता है और अल्लाह को पुकारता है और इसका अकीदा ये भी नहीं है कि मुझे यहाँ पे कब्र के पर आने की वजह से मेरी दुआ की कबूलियत के चांसेस बढ़ जाएंगे, ऐसा अकीदा भी नहीं होता, लेकिन वो फिर भी कब्र का कसद करता है, कब्र का कसद करता है, अकीदा नहीं होता कि कब्र से कोई फैज मिलेगा या यहाँ पे दुआ कबूल होगी, ना ही वो गैरुल्लाह को पुकारता है, साहिब कब्र को पुकारता है, तो यहाँ पे ये हराम होगा। हराम है ये, क्यों? क्योंकि ये शिर्क का दरवाजा खोलता है। अगर कोई शख्स दूसरा आगे देखेगा तो ये समझेगा कि यहाँ पे जो है वो दुआ करना ज्यादा अफजल है, इसीलिए हमने पढ़ा था कि ऐसी जगह अल्लाह के लिए ज़िबा करना जहां गैरुल्लाह के लिए ज़िबा किया जाता हो वो हराम है। शिर्के असगर कह ले आप, शिर्के असगर असल में शिर्के अकबर की तरफ ले जाने वाली चीज होती है, ठीक है, लेकिन यहां पर जो है वो अहले इल्म फरमाते हैं कि ये जो सूरत हाल है ये हराम की उसमें आती है। मतलब शिर्के असगर भी हराम होता है, बिदत भी हराम होती है, तो जरूरी नहीं कि हर हराम काम बिदत हो और जरूरी नहीं कि हर हराम काम शिर्के असगर हो। एक हराम एक ब्रॉड कैटेगरी है, इसमें शिर्क असगर भी आता है, बिदत भी आती है, और ऐसे अफाल का इर्तिकाब करना जो मना किए गए वो भी आता है। डिफरेंस क्या है जी? डिफरेंस ये है कि बिदत जो है वो ज्यादा संगीन है। क्यों? क्योंकि साहिब बिदत उसको अच्छा समझ के करता है तो इससे कभी तौबा नहीं कर सकता, लेकिन जो हराम कर रहा है उसको पता है कि ये गलत है। अब अगर एक शख्स वली की कब्र के पास से गुजरता है और वो सामने और एक शख्स दूसरे शख्स को देखता है कि वो कब्र की तरफ मुंह करके दुआ कर रहा है, तो वो जो पहला शख्स है उसको मना करता है कि ऐसा ना करो, तो दूसरा शख्स जो है वो पहले वाले को जवाब देता है, मैं तुम्हारी बात नहीं सुन रहा, तुम औलिया के गुस्ताख हो,
तो वो जो पहला शख्स है उस कबर के पास, उसको कहता है हदाक अल्लाह, अल्लाह तुझे हिदायत दे। इसने कबर के पास दुआ की। ये तीनों में से कौन सी कैटेगरी में आएगा? हाँ नहीं, हराम में नहीं आए, कहीं ये जायज है। उसने कबर का कसद नहीं किया, उसने ना उसको सवाब समझ के किया है ना बुजुर्ग से, यानी वो इत्तेफाकन इत्तेफाकन वहां पे दुआ हो गई है। ठीक है, हदीस है रवा मालिकुन, इमाम मालिक ने रिवायत किया है, मालिक बिन अनस फिल मुअत्ता, मुअत्ता इमाम मालिक जिसको कहते हैं, ये सबसे पहली जो है वो ये असहुल कुतुब बाद किताबुल्लाह समझी जाती थी, सबसे सही तरीन किताब किताबुल्लाह के बाद, जब तक सही बुखारी वजूद में नहीं आई थी। मुअत्ता इमाम मालिक की जो है वो सबसे, उस दौर में इमाम मालिक के और भी जो लोग थे सब ने अपनी अपनी मुअत्ता लिखी जिसमें हदीस की तदवीन हुई। इमाम मालिक ने अपना तारीखी जुमला अदा फरमाया था, मा कान लिल्लाहि बका, कि जो अल्लाह के लिए होगा वो बाकी रहेगा। और सारी मुअत्ता में से सिर्फ इमाम मालिक की मुअत्ता बाकी रही, अभी तक पढ़ाई जाती है मदारिस में। इमाम मालिक जो है मुअत्ता, ये इसको कहते, असल में कहते ये रूंधी गई, यानी ये उलमा ने उसको इतना चेक किया, इतना चेक किया है, यानी इमाम मालिक ने जब मुअत्ता लिखी तो बहुत सारे सलफ को उलमा को उस वक्त के दौर में पेश की, तो गोया कि एक रूंधी गई है, हर किसी की सुपरविजन और चेक से गुजरी है, इसलिए उसको मुअत्ता कहते हैं। ठीक है, मुअत्ता इमाम मालिक में बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहुम्म ला तजअल कब्री वसनन, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को वसन ना बनाना, युअबद जिसकी इबादत की जाए, इश्तद्दा गज़बुल्लाह अला कौमिन, अल्लाह का गजब उस कौम पर शदीद बरसता है, इत्तखज़ू कुबूर अंबिया ही मसाजिदा, जो अपनी अंबिया की कुबूर को इबादतगाह बनाते हैं। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल हुई? जी कौन जवाब देगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल, अल्लाह के नबी ने दुआ की, अल्लाह मेरी कब्र को वसन ना बनाना। वसन क्या होता है? कि जिसकी चाहे किसी भी सूरत में इबादत की जाती हो। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह दुआ कबूल हुई? हुई। तो वहां जो लोग जाके शिर्क करते हैं कब्र के पास, जो है वो क्याम रुकू और पता नहीं क्या क्या करते हैं, जी वो वहां कब्र इतने, हाँ कब्र बहुत दूर है, कब्र इतनी सिक्योर्ड है कि कोई जाली तक, कब्र तो दूर की बात है, जाली तक आज कोई हाथ नहीं लगा सकता, जाली से भी आगे वो शिरते खड़े हुए होते हैं और उनको रोकते हैं। तो इसका मतलब वो जो वहां से लोग गुजर रहे हैं, अब वो अपने दिल में शिर्क कर रहे हैं, कब्र की पूजा नहीं कर रहे हैं। अब उनके दिल में शिर्क हो तो फिर कौन बचा सकता है? दिल तो बाहर नहीं निकाल सकते ना। तो कब्र को वसन नहीं बनाया अल्लाह ताला ने, कब्र वसन नहीं बनी है, कब्र की पूजा नहीं होती है। हाँ वो उस कब्र को अपने दिल में कोई मकाम देके उसकी पूजा कर रहा है तो अलग बात है, लेकिन वहां पे एक मिनट से, एक मिनट क्या, 10 सेकंड से ज्यादा खड़े नहीं हुआ होने देते। जी शुरू दौर से ही आयशा के घर में थी ना कब्र, पूजा हो ही नहीं सकती थी। फिर हुजरे, फिर जो है वो इसको पूरा आगे आने वाले दौरों में उसको पूरा बड़ी बड़ी दीवारों के जरिए इसको अंदर कर दिया गया। हाँ गुम्बद खजरा भी इसकी इबादत नहीं है। आप देखें इबादत क्या होती है कब्र की, आप करबला का आपने मंजर देखा है, करबला में जो शिया करते हैं कब्र, वो जो मजार बना हुआ है और जो कब्र की पूजा हो रही होती है, ये होती है कब्र का वसन बनाना, कब्र की पूजा। आप करबला क्या, आप यहाँ के मजार देख लें, ये होती है कब्र की पूजा। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के साथ ये हो रहा है? नहीं हो रहा। अगर ये वाकई, यानी ये भी इतनी बड़ी दलील है, अगर वाकई ये चीज
तौहीद होती, कब्र को चूमना, चाटना, वहां पे नजराने पेश करना, तो हर दौर में क्या अल्लाह ताला ने इस तौहीद से रोक दिया अपनी उम्मत को? किसी दौर में ऐसा नहीं हुआ, किसी दौर में कब्र की अल्लाह के नबी की कब्र की इबादत हो, किसी दौर में नहीं हुआ। क्या अगर मुशरिक कोई कहता है कि ये तौहीद है, तो क्या अल्लाह ताला ने इस तौहीद को का दरवाजा बंद कर दिया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के साथ वो हाल नहीं हुआ जो दीगर मजारों के साथ हाल होता है? दलील इतनी बड़ी, जिसको समझ आ जाए। इतनी प्रोटेक्टेड है कि शेख सुलेमान रहेली बताते हैं कि ये जो लोग दावा कर रहे होते हैं ना कि ये मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र से, यानी एक कोई टीवी चैनल पे या प्रोग्राम पे दावा करता है कि ये मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र का जो है वो वहां पे सफाइयां करता हूँ और वहां कब्र के पास से ये मैं मट्टी लाया हूँ। यानी शेख सुलेमान रहेली बता रहे थे कि मैंने एक शख्स को देखा कि जो टीवी पे इस तरह का दावा कर रहा था कि जो हरम यानी मस्जिद नबी और कब्र का जो है वो खादिम था, तो उसने ये दावा किया था कि ये मट्टी जो है वो वहां, तो शेख सुलेमान रहेली जो कि मदीना के बड़े आलिम है, वो कहते हैं झूठ बोला इसने, वहां कोई जा ही नहीं सकता, कोई कोई सफाई नहीं होती वहां, वहां अंदर जा ही नहीं सकता कोई सफाई वाला भी, मट्टी लाने के तो दूर की बात है और बाल पता नहीं कहां से ला रहे हैं, कोई जा ही नहीं सकता वहां अंदर, सफाई के लिए भी कोई नहीं जा सकता, इतनी प्रोटेक्टेड है। रियाजुल जन्ना में क्या रियाजुल जन्ना में दो रकात फजीलत नमाज पढ़ने की क्या फजीलत है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि ये जन्नत का टुकड़ा है, तो अहले इल्म फरमाते हैं कि जो इसमें नमाज पढ़ता है गोया के अल्लाह ताला से अल्लाह ताला उसको ने उसको दुनिया में जन्नत में नमाज पढ़ने की तौफीक दी, तो आखिरत में भी उसको जन्नत दे देगा। यानी जन्नत का टुकड़ा है अहले इल्म फरमाते हैं कि, और दुआ किया करते थे जब रियाजुल जन्ना में जब नमाज पढ़ते थे तो दुआ करते थे कि अल्लाह तूने मुझे इस छोटे से जन्नत के टुकड़े में दाखिल कर दिया, तो अब आखिरत में भी जन्नत में दाखिल कर देना। अच्छा जनाब, आगे चलते हैं जी। हाँ, मुतलक दलील तो नहीं है, ऐसा नहीं है कि जो शख्स उसमें जो है वो नमाज पढ़ेगा वो जन्नत में पहुंच जाएगा, मतलब जरिया आप कह सकते हैं। हाँ, दुआ है, इल्तिजा है, लिसान हाल से इंसान की दुआ है। अगली आयत है फराइतुम लात वल उज्जा, ये मुजाहिद इमाम मुजाहिद अन मुजाहिद से है, मुजाहिद इसकी तफसीर इस आयत की तफसीर फरमाते हैं लात और उज्जा। मुजाहिद कौन है? इमाम ताबिई है, ये अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के शागिर्द हैं, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के शागिर्द मुजाहिद भी हैं, ताऊस भी हैं, अबुल जौजा भी हैं, अबू सहबा भी हैं, अता भी हैं, तो ये जो है वो इमाम मुजाहिद बड़े अहम शागिर्दों में से हैं इब्ने अब्बास के। फरमाते काना यलुत्तु लहुम अस्सवीक, ये सत्तू गोला करता था हाजियों के लिए, फमा था, तो ये एक नेक शख्स था जो कि दीन लोगों की खिदमत किया करता था, तो जब वो मर गया तो फिर फाकफू अला कब्रिह, तो उनकी कब्र पर जो है उन्होंने वकूफ करना यानी वहां पे इबादत करना शुरू कर दी। मैं रोज यहां से आता हूं, अब्दुल सत्तार रेदी, उन्होंने बहुत काम किए, बहुत काम किए लोग दीन के लिए, नहीं सॉरी इंसानियत के लिए, इंसानियत के लिए बहुत काम किए, इंसान की मदद की है, बहरहाल दीन का मामला अल्लाह के जिम्मे है। लेकिन लोगों ने इसके साथ जो हशर किया है इसके बाद कि यहाँ पे चौरंगी पे ये सत्तार रेदी चौरंगी कहलाती है ना, ये पूरा एक मॉन्यूमेंट खड़ा कर दिया है यहाँ कट से, मतलब ये सारी ये इसी तरह की शक्लें हैं, क्या जरूरत है इसकी? ये ऐसे ही शिर्क फैलता है। देखें, ये सत्तू गोला एक इंसानियत की खिदमत किया करता था और फिर इसका इसकी कब्र पर जो है वो बुत खड़ा हो गया, लोग इसकी इबादत करना शुरू हो गए, तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। जी
हाँ किनका? अब तो सतारे दी। हाँ मतलब यही है ना कि ये पूजा ही है और क्या है, पूजा है। इब्ने अब्बास, अगली हदीस है इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से, फरमाते हैं कि लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यलत्तू, यलत्तू का मतलब है घोलना, सत्तू घोल के पिलाना, घोलना। लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल ने लानत की है ज़ायरातिल कुबूर, कब्रों की जियारत करने वालियों पर, वल मुत्तखिदीन अलैहिल मसाजिद, और इन कब्रों पर इबादतगाह बनाने वाले, वसुरुज यानी ये रोशनदान और चिराग वगैरह रखना, सिराज की जमा, सिराज की जमा है। सिराज किसको कहते हैं? सूरज को, दिया। हाँ दिया, मुझे अल्फाज नहीं आ रहा था ध्यान में, दिया, दिए या मोमबत्तियां इस तरह की चीजें, या लाइटनिंग, लाइटनिंग किसी भी तरीके से लाइटनिंग हो। हाँ जी, रास्ते दिखाने के लिए मैं इस पे आता हूं इंशाल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत की है, पहले कौन है? कब्र की जियारत करने वालियों पर, जायरात, जायरातुन की जमा है, जायरातुन मोहन्नस है और ये जमा मोहन्नस सालिम है, जायरात, कब्रों की जियारत करने वालियों पर। इस पे इख्तलाफ है कि औरतों का कब्र पर जाना, कब्रस्तान जाना कैसा है। एक मौकफ तो ये है कि हराम है, हर हाल में नाजायज है। शेख मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन का भी यही मौकफ है, और उन्होंने यहाँ पे दलाइल कायम किए हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है। रही बात कि आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने भाई के कब्र पर गई, और इसी तरह एक औरत जो दलाइल दिए जाते हैं उनमें से, और एक औरत जो है वो कब्र अपने बेटे के फौत हो गए थे और वो जारो किथार अपनी बेटे की कब्र के पास रो रही है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस बिरी सबर करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि तुम कब्र पर क्यों आई हो, जाओ यहाँ से, बल्कि कहा सबर करो। तो उसको पता नहीं था कि सुनी है थी आप लोगों ने, तो ये दलील लिए कि वो औरत जो है वो कब्र पर बैठी है। तो शेख सालेह जमीन फरमाते हैं कि ये जो है यहां से दलील नहीं निकल रही, क्योंकि वो औरत बहुत ज्यादा सदमे में थी। तो सबसे पहले जो उसको तलकीन करनी चाहिए कि सबर करो, यानी तुम जारो किदार ना रो और सबर करो अपने सदमे पर। तो इससे दलील नहीं ली जाएगी, दलील जो है वो इन अहादीस से ली जाएगी जहां पे औरत को सराहतन लानत की गई है कि और जो है वो जाए। लेकिन एक और हदीस भी आती है, वो मुझे उन सहाबिया का नाम याद नहीं आ रहा, बल्कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्यादा सख्ती नहीं की औरत को कब्रों पर जाने से। मैं गालिबन उम्मे सलमा थी, और जो लोग कहते हैं कि नहीं जायज है, वो ये कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मैं कुंतु नहीं तुकुम, मैं तुम्हें मना किया करता था कब्रों की जियारत से, फजूरुहा, तो अब तुम लोग जियारत करो। यानी पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों और औरतों दोनों को मना था, क्यों? क्योंकि तौहीद उस वक्त पुख्ता नहीं थी, फिर जब तौहीद पुख्ता हो गई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी। लेकिन वो जो मना करते हैं वो कहते हैं कि इजाजत सिर्फ मर्दों के लिए, औरतों के लिए नहीं है। औरतों के लिए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है ज़ायरातुल कुबूर। बहरहाल इसमें जो है वो बाज़ उलमा ने इसकी इजाजत भी दी है, लेकिन कराहत के साथ, इसको आदत ना बनाया जाए। और एक और बाज उलमा ने इसमें जमा की कोशिश ये निकाली है कि अगर एक औरत बाकल है, वैसे तो सारी बाकल होती है, मकसद ये है कि एक औरत जो है वो थोड़ा अपने इमोशंस पर काबू पर करने वाली है। असल में मना इसलिए किया गया कि औरत इमोशनल हो जाती है और बेसब्री और नोहा और चीखना चिल्लाना ये सारी चीजें होती हैं, तो इसलिए इनको जो है वो कब्रों से रोका गया है। तो अगर एक औरत जो है वो एक समझदार है, एक मेच्योर है और इस तरह का इमोशनल कंट्रोल रखती है अपने आप पर, तो कभी कभार चले जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है इंशाल्लाह, अल्लाह आलम। लेकिन उमूमन जो है वो परहेज करना चाहिए।
शेख सोलह सेमीन फरमाते हैं मुतलकन जायज नहीं औरत के लिए। बहरहाल ये थोड़ा सा एक एक सख्त मौकफ लगता है, थोड़ा कभी कभार जो है वो ज्यादा बेहतर, जहां बाश यानी दोनों चीजें होनी चाहिए, एक तो कभी कभार हो और एक बाशऊर, एक मेच्योर, और मेच्योर यानी एक अपने जज्बात पर काबू पाने वाली औरत। तो अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ायरातुल कुबूर पर, तो जो लोग कहते हैं कि कभी कभार जायज है वगैरह, तो ये कहते हैं कि ये हदीस मनसूख है, ये हदीस मनसूख है। जी उम्मे अतिया की हदीस है, बुखारी की है। नुहीना अन इत्तिबाइल जनाज जनाइज, हमें जनाइज की इत्तिबा से यानी इसके पीछे जाने से कब्रिस्तान में मना कर दिया गया है। वलम या आज़िम अलैना, लेकिन पुख्तगी से मना नहीं किया गया। तो यानी इससे हमें ये मौकफ समझ में आता है कि मना किया गया तो ये मकरूह है, लेकिन अगर एक जैसे आयशा रज़ी अल्लाह तआला आदत तो नहीं थी, एक दफा चली गई, वो भी इसलिए क्योंकि उनका जनाजा उन्होंने अटेंड नहीं किया था, तो इसलिए वो कब्रिस्तान चली गई थी, वैसे उनका मामूल नहीं था। तो ये ज्यादा एक मुनासिब मौकफ मालूम होता है, अल्लाह आलम। अच्छा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की उन पर जो जो मसाजिद अंबिया की मसाजिद कब्रों पर मसाजिद बनाते हैं, यानी उसको मसाजिद लेते हैं, इबादत का बनाते हैं, और इसी तरह जो है वो रोशनदान या चरागा या लाइटनिंग जो है वो करते हैं। आपने सवाल किया अगर रास्ता नहीं दिखाई दे रहा, मोबाइल की टॉर्च जला दी, तो ये लाइटनिंग में नहीं आता, तो रास्ता देखने के लिए आपने जो है वो लाइट लगा दी ना, वो कब्र के लिए लाइटनिंग एक तरीके से चरागा या इस तरीके से वो इस जुमरे में नहीं है, रास्ता दिखाई नहीं दे रहा तो। लेकिन उमूमन जो है वो लाइटनिंग वहां पे वैसे ही नहीं होनी, मना है, नहीं होनी चाहिए। अगर रास्ता अगर आप देखने के लिए तो प्रॉपर एक बाकायदा से लाइटनिंग का इंतजाम नहीं होना चाहिए। रास्ता अगर रात को अगर दफनाने जा रहे हैं तो वो अपनी एक पोर्टेबल लाइट लेके चला जाए और वहां दफना ले, ठीक है, लेकिन प्रॉपर वहां लाइटनिंग हो, सिर्फ रास्ता दिखाने के लिए भी, रात के जलाने के लिए भी, कब्रों पर नहीं रात को जलाने के लिए भी, ये भी जो है वो सही बात नहीं है। अजीब मामला है, मतलब वो कहते हैं कि चरागाह रखते हैं और कि ताकि कब्र मुनव्वर हो जाए, उसी कब्र से फैज हासिल करते हैं, नूर खुद दे रहे हैं फिर वहां से नूर खुद ले रहे हैं, तो नूर आ कहां से रहा है, समझ नहीं आ रहा। मतलब ये कुछ दुनिया की लाइटनिंग थोड़ी कब्र को मुनव्वर करेगी, इंसान के अमाल जो है वो अंदर मुनव्वर करेंगे कब्र को, खुद पहले नूर भी दे रहे हैं, लाइटनिंग मोमबत्तियों से लाइटनिंग दे रहे हैं उसको, फिर उससे नूर भी ले रहे हैं अंदर से, फैज हासिल कर रहे हैं कब्र से। ये बात भी मुकम्मल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। जी अब हमारे पास कौन कौन से अबवाब रह गए हैं, वैसे तो बहुत कुछ रह गया है, तो लेकिन आपका जो पहला जो सेमेस्टर होगा, अभी आपकी कितनी क्लासेस रह गई हैं? आपकी तकरीबन चार पांच होंगी क्लासेस, ठीक है, तो पूरी किताबो तौहीद हो नहीं सकती, और सेकंड सेमेस्टर में आपने किताबो तौहीद पढ़नी नहीं है, तो इंशाल्लाह आपने करना क्या है, किताबो तौहीद तो आपने पूरी पढ़नी है। ये मैंने जो आपको बताया ये एक तरीका सिखाया है कि इस तरीके से किताबो तौहीद आप पढ़ेंगे, ठीक है, इस तरीके से आप किताबो तौहीद पढ़ें। ये उस्ताद के साथ पढ़ने का मकसद यही होता है कि तरीका आया जाए कि किताबो तौहीद को पढ़ा कैसे जाता है या किसी भी किताब को पढ़ा कैसे जाता है। जाहिर सी बात है, एक सेमेस्टर में इतनी बड़ी किताब है, मतलब बड़ी है तो ऐसे छोटी सी, लेकिन इतनी अहम और उसूली किताब है, तो मैं ये समझता था आपको कि मैं सिर्फ तर्जुमा करते हुए किताब खत्म करा दूं, ये भी हो सकता था कि तर्जुमा करते हुए आपको किताब मैं खत्म करा देता, लेकिन मैं सोचा कि आपको थोड़ा सा जो है वो एक क्वालिटी भी साथ में रखी जाए कि जिसको जो है वो मसाइल भी हम पढ़ें,
ठीक है, तो जब जाहिर सी बात है क्वालिटी को साथ रखा जाएगा तो क्वांटिटी पूरी नहीं होगी। तो लिहाजा हम दो चार क्लासेस में मैं देखूंगा क्या हम पढ़ें इसमें। बाकी आपने करना क्या है, बाकी जो कुछ रह गई है आपकी तकरीबन किताब तौहीद जो जितनी रह गई है वो आपने इंशाल्लाह खुद पढ़ लेनी है, और जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर जो इंग्लिश में पढ़ना चाह रहे हैं वो शेख सोले समीन की इंग्लिश में दारुसलाम से मिलती है एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन इंग्लिश में मिलती है। और जो उर्दू में पढ़ना चाह रहे हैं उर्दू में जो है वो जो यहाँ पे किताब है कौन सी चलती है, मेरे सहन से निकल गई, बहरहाल इंशाल्लाह अगली क्लास में बता दूंगा आपको। तौहीद इलाहुल आलमीन, जी तौहीद इलाहुल आलमीन, तौहीद इलाहुल आलमीन, ये किताब तौहीद की शरह है, किताब तौहीद की ये शरह है, बहुत अच्छी किताब है उर्दू में और मुख्तसर भी है। तो इंशाल्लाह बाकी आप जो है वो तो ये तौहीद इलाहुल आलमीन आप पढ़े इंशाल्लाह घर पे। अब्दुल्ला नासिर रहमानी साहब ने इसकी एक तहजीब की है तो अरब आलम दीन की है, तर्जुमा है। पिछले साल भी किताब तौहीद पूरी नहीं हुई थी, पूछ रहे हैं एक साहब, पिछले साल अलग सिलेबस था, इस साल सिलेबस चेंज हुआ है। इस साल जो आपने दूसरे सेमेस्टर में जो पढ़ना है वो दलालुल इस्लाम उस अकीदे को पढ़ना है। पिछले साल जो है वो पूरी किताब तौहीद थी, और पिछले साल भी मैंने ही पढ़ाई थी, लेकिन पिछले साल तो बहुत ही तफसील में पढ़ाई थी मैंने, जो इस साल आप लोगों को नहीं पढ़ाई। इसकी वजह यही है कि एक सेमेस्टर में जो है वो किताब तौहीद जितने मसाइल कवर हो सके, क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को मलहूज रखते हुए मैं चलूं, मतलब जितनी स्पीड से हम हो सकता था हम गए। अगर मसाइल भी समझने हैं तो जितनी स्पीड से हो सकता था हम, मुझसे हो सकता था गए, बाकी जो गलतियां हुई अल्लाह ताला उसे माफ करे वो मेरी तरफ से, और जो हक बयान हुआ है वो अल्लाह की तरफ से। अगला बाब हम शुरू करते हैं, बाब माजा फी हिमायत मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम जनाब तौहीद व सद्दहु कुल्ल तरीकिन यूसिलु इला शिर्क। बाब उस बारे में कि क्या वारिद हुआ है मुस्तफा की हिमायत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना लिहाज रखा है तौहीद का, यानी तौहीद को कितना मलहूज रखा है, उस पर कितना फोकस रहा है, और कितना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर तरीका जो शिर्क की तरफ ले जाए उसको बंद कर दिया है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का बहुत ही ख्याल रखा है, हत्ता के हर हर दरवाजा जो शिर्क की तरफ ले जाता उसको बंद कर दिया। इस बारे में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की कितनी नसीहतें और कितना जो है वो हदीसें मौजूद हैं और कितना अहतमाम किया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अगली कुरान की आयत है, इसको आप आगे हम चलते हैं हदीस पे देखते हैं। अबू हुरैरा रضي الله تعالى عنه से रिवायत है, फरमाते हैं कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ला तजअलू बुयूतकुम कुबूरा, अपने घरों को कब्र ना बनाओ। वला कब्र कैसे बनाएगा घर को, नमाज ना पढ़ के। तो उसका मतलब क्या हुआ कि जहां नमाज होती है वहां कब्र नहीं होती, जहां कब्र होती है वहां नमाज नहीं होती, कब्रिस्तान में नमाज नहीं हो सकती। ला तजअलू बुयूतकुम कुबूरा, अपने घरों को कब्र ना बनाओ। वला तजअलू कब्री ईदा, और मेरी कब्र को ईद ना बनाओ। ईद क्या होता है, बार बार आने की जगह। ईद दो तरह की होती है, ईद मकानी ईद जमानी, मेरे ख्याल में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये कब्र जो है वो ईद मकानी है या जमानी है, ईद मकानी है, ऐसा मकान जहां पे बार बार लौट के आया जाए, सही है। इसी तरह जो है ईद उल फितर क्या है, ईद जमानी। तो मेरी कब्र को ईद ना बनाओ, यानी
बार बार लौटने की जगह ना बनाओ। वसल्लु अलैया, और मुझ पर सलात भेजो। फैन्ना सलात हकुम तब लोगों ने हाई सुकुन तुम, बस तुम्हारी सलात यानी तुम्हारा दुरूद, तुम्हारी सलात मुझ तक पहुंच जाएगी जहां भी तुम हो। नबी ने क्या नसीहत की, मेरी कब्र पे आके दुरूद भरो, ये ज्यादा अफजल है? नहीं, यही फरमाया कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंच जाएगा तुम जहां भी कहीं हो, लिहाजा अपनी जगह पे रह के जो है वो दुरूद भेजना है तो भेजो बार बार। अगर तुम यहां आ गए हो लेकिन किस नियत से आए हो, मस्जिद नबी की नियत से। अगर तुम मस्जिद नबी की नियत से आए, मस्जिद नबी की नियत से सफर करना सवाब है। तीन जगह से सवाब की नियत से सफर किया जा सकता है, बैतुल्लाह व मस्जिद हाजा यानी मस्जिद नबी और बैतुल मकदस मस्जिद अक्सा। ठीक है, वहां पे एक नमाज 500 गुना के बराबर है, मस्जिद नबी में 1000 नमाज के बराबर है और मस्जिद हराम में 1,00,000 नमाज के बराबर है। इसके अलावा सवाब की नीयत से कहीं भी सफर नहीं किया जा सकता। तो हाँ, अगर तुम मस्जिद नबी का सफर कसद करके आयो तो ये सफर जायज है, सवाब है। और इस मस्जिद नबी आ गए हो तो फिर कब्र पर आके सलाम पेश कर दो, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये सहाबा से भी मिलता है, अब्दुल्लाह इब्ने उमर से मिलता है, लेकिन कब्र की नीयत से सफर करना ही जायज नहीं है। अच्छा, ये जो उन्होंने फरमाया अल्लाह के नबी ने, वला तजअलु कब्री ईदा, कि मेरी कब्र को ईद ना बनाओ, बार बार लौटने की जगह ना बनाओ। बदबख्तों ने इस हदीस से ये दलील ली है, यानी मेरी कब्र को स्पेसिफिक इवेंट्स में यानी महीना 2 महीना में आके बार बार, मतलब हर 2 महीने में 4 महीने में आने वाली जगह ना बनाओ, बल्कि बार यही रहो, मुजावरा करो। ये दलील ली है, यानी तुम बार बार लौट के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार लौट के आने से मना फरमाया ना, तो उसका मतलब क्या था कि यहां पर ना आओ। इन बदबख्तों ने दलील ली है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजावरे का कहा यहाँ पे कि यहीं पर रहो, यहीं पे अपना सर खपाओ, बार बार क्यों आ जा रहे हो, यहीं पर रहो। सुभान अल्लाह, ये यहां तक इंसान का दिल गुमराह हो सकता है। अल्लाह के नबी की हदीस से उलट बात निकाली है, तौहीद से शिर्क निकाल दिया। सवाल है, किसी और के बिहाफ पे सलाम पहुंचा सकते हैं? अक्सर लोग बोलते हैं कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा सलाम कहना नहीं, जो आपसे गए कि मेरा सलाम, मेरा सलाम, बहुत से यहाँ पे रिवाज है उम्रे के लिए जा रहे हैं, जी जी सलामी पेश करना। भाई आप यहां से करते, आप उनको जवाब दे, आप यहां से करते और फिर ये हदीस सुनाए, वसल्लु अलैया, और मुझ पर कहीं भी तुम हो सलाम भेज दो, तुम्हारा कहीं भी होगा सलाम मुझ तक पहुंच जाएगा, तो मैं कोई वहां तुम्हारा जो सलाम पेश करूंगा तो तुम खुद कर लो, डायरेक्ट कर लो, यहीं से दरूद भेज दो। ठीक है, तो ये बिदत है, ये इस तरह ना करें। दूसरों के सलाम पेश कर रहे हैं, वो लाइन लगी हुई है, पर्चे, बहुत से लोग पर्चे निकाल के शुरू हो जाते हैं, वहां कबर पे लाइन लगी हुई है, वो पर्चा निकाला, जी अम्मी की तरफ से सलाम या रसूलल्लाह, अब्बू की तरफ से या रसूलल्लाह, पूरी लंबी फहरिस्त लेके वो आता है। तो भाई उनको चाहिए कि वो वहीं से अपने घर से सलाम करते हैं, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये भी एक जरा वो देखें, अली बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने, अन्नहु रआ रजुलन, उन्होंने एक शख्स को देखा, यजीउ इला फुरजतिन, कि वो एक सुराख के पास आया, वो सुराख जो कानत इन द कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सुराख जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पास है, जैसे कि आज जालियों में सुराख होता है ना, तीन सुराख है ना, एक अबू बकर लिखा हुआ है, एक उमर लिखा हुआ है, एक रसूल लिखा हुआ है। तो अली बिन हुसैन, ये अली बिन हुसैन कौन है? हुसैन के बेटे, हुसैन के बेटे, हुसैन कौन? अल्लाह के नबी के नवासे। तो अली बिन हुसैन से मरवी है कि अली बिन हुसैन ने एक शख्स को देखा कि वो ये इस सुराख के पास आया हुआ है, जिस सुराख से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र दिखती थी।
फयदु यानी वो उस राख के पास खड़ा होके वहां दाखिल हुआ और उस वहां दुआ करने लगा उस सुराख के पास। बहुत से लोगों का ये होता ना कि यहाँ पे एक बैरियर नहीं है, ये सुराख है, यहाँ से जो है वो डायरेक्ट कोई फैज मिलेगा हमें, हाँ ज्यादा करीब है, एक सुराख है, ज्यादा एक एक कोई कनेक्शन चल रहा है। फयदु तो उसने दुआ करना शुरू कर दी, नबी से नहीं अल्लाह से दुआ करना शुरू कर दी। फनहाउ तो अली ने मना किया उसको, और अली ने कहा कि मैं तुम्हें कोई ऐसी हदीस ना सुनाऊं जो मैंने अपने बाप से यानी हुसैन से सुनी और मेरे बाप ने मेरे दादा यानी किससे सुनी, दादा कौन है अली के, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और मेरे दादा ने अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल से सुनी, रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तत्तखिज़ु क़ब्री ईदा मेरी कब्र को ईद ना बनाओ, वला बुयूतकुम क़ुबूरा और अपने घरों को कब्र ना बनाओ और मुझ पर दुरूद भेजो, फ़इन्ना तस्लीमकुम तुम्हारा सलातो सलाम मुझ तक पहुंच जाएगा जहां कहीं भी तुम हो। इसको रिवायत किया है मुख्तारा में जो कि हाफिज ज़ियाउद्दीन ज़ियाउल मक़दसी की किताब है। अच्छा एक और रिवायत है यहाँ पे इसी से, यही अली बिन हसन के बारे में है, उस रिवायत में है कि तुम्हारा अपने घर से सलाम भेजना और यहां से सलाम भेजना दोनों बराबर है। यानी वो उंदुलस से वो शख्स आया था, उससे अली बिन हुसैन ने कहा कि तुम्हारा उंदुलस से सलाम भेजना और यहां से सलाम भेजना दोनों बराबर है। चले ये भी बाब खत्म हो गया, इतनी तेजी से माशाल्लाह हम खत्म कर रहे हैं बाब, तो चार दिन में किताबो तौहीद खत्म हो जाएगी, नहीं ऐसा नहीं होगा। ये मसाइल जो है वो हम अक्सर डिस्कस करते रहे, मकसद आपको ये था कि इन अहादीस और कुरान की आयत से गुजारना, ठीक है, ये हम अक्सर बात करते रहे इन मामले में, इसलिए मैंने उसको जल्दी जो है वो करवाया है। अगला बाब, चले यहां तक रखते हैं, सवाल है तो कर लें फिर इंशाल्लाह। किताब तौहीद की शरह की बुक का नाम दोबारा बता दें, इंग्लिश में जो है वो शेख सोलह समीन की शरह है दारुस्सलाम की दो जिल्दों पर, और उर्दू में जो है वो तौहीद इलाहुल आलमीन है। जी क्या सवाल है आपका आयशा, आपका सवाल है, क्या सवाल है, माइक चल वो स्पीकर चल रहे हैं यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। ये जो भी हमने अभी जो हमने लास्ट में पढ़ा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपका सलाम आप जहाँ पे भी होगे मुझ तक पहुँच जाएगा, तो जो बातिल अकायद के लोग हैं जब हम उन्हें मना करते हैं कि आप यार कौन लोग हैं, मतलब जो बिदात करते हैं जो लोग जिनके अकीदे शिर्क होते हैं, तो जब उन्हें मना करते हैं तो वो इन्हीं हदीस से हमें दलाइल देते हैं कि वो तो हाजिर और नाजिर हैं, ये और मिलाद का भी जो ये लोग उस पे भी जो ये बिदात करते हैं उस पे भी ये जब इनको टोका जाए तो ये कहते हैं वो तो हाजिर हैं और नाजिर हैं। आवाज तो थोड़ी सी और ऊंची करें जी, उनको जब रोका जाता है तो हम यानी हदीस आप सुनाती हैं सर, जब उनको ये कहा जाए ना कि आप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मत पुकारें या उनको या रसूलल्लाह कह के मत पुकारें, तो वो कहते हैं कि मतलब इन्हीं अहदीस से हमें दलील देते हैं कि उन तक दरूद पहुंचाया जाता है, तो वो इट मींस के वो हाजिर भी हैं और नाजिर भी हैं, तो हम उनको किस तरह मतलब इस चीज को तो इसका तो फिर इनको जवाब दें कि ये तो फिर हम जो सलाम पेश कर रहे होते हैं तमाम अहलुल कुबूर पर मोमिनीन को अस्सलामु अलैका या अहलुल कुबूर, तो क्या इसका मतलब ये है कि हम हर अब से जो है वो मुर्दा किसी को माने ही नहीं, सब जिंदा है, ये तो तुम भी नहीं मानते। तो जो सलाम जिस सीगे से सलाम हम रसूल को कब्र पर पेश कर रहे हैं उसी सीगे से हम दूसरे मुसलमानों को उनकी कब्रों पर पेश कर रहे हैं, तो इससे यानी ये कहां से होता है कि वो जिंदा हो गए, वो जिंदा हो गए से ये कहां पता चल गया। आप देखें सलातो सलाम क्या है, नबी पर अस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद,
यानी अल्लाह सलात कहते हैं कि अल्लाह का जिक्र मलाए आला, अल्लाह जब हम किसी पर सलात की दुआ करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि अल्लाह तू आसमानी मखलूक में इसका जिक्र खैर कर और उस पर रहमत बरसा, ये मतलब होता है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब तुम ये मुझ पर ये दुआ मुझ पर भेजते हो तो ये मुझ तक पहुंच जाती है, तो दुआ तो पहुंच जाती है, इसमें क्या शक है। हम अगर मैं अपनी वालदा के लिए दुआ करता हूँ तो मेरी वालदा को भी वो दुआ पहुंच जाती है। मैं दुआ करता हूँ रब्बिर हम हुमा कमा रब यानी सगीरा, मेरी वालदा या अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, तो अगर मेरी वालदा को पहुंचती है दुआ तो मतलब पहुंच तो जाती है दुआ, तो इससे ये कहां पता चलता है कि वो जिंदा हो गया। ठीक है, मेरी वालदा बहयात है, अल्लाह ताला उन्हें हमेशा जिंदा जिंदा रखे बगैर किसी मोहताजगी के साथ जी। तो मकसद यह है कि नबी सासम को फरमाया कि तुम्हारा सलात सलाम मुझ तक पहुंच जाता है, तो हर दुआ किसी मुर्दे तक पहुंच जाती है अगर अल्लाह ताला चाहे तो इसलिए नबी ने मना फरमाया। लेकिन हम अगर वहां कब्रिस्तान गए तो वहां पे दुआ भी कहते हैं, ठीक है हो गया आपका। अच्छा कहाँ चला गया, मस्जिद नबवी में एक नमाज के बराबर 1000 नमाज का सवाब है और मस्जिद हराम में 1,00,000 के बराबर है। चलो यहीं पे हम इंशाल्लाह इसको रोकते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।